Hello students, in this video lecture we are going to do the poem Shadwell by John Dryden, and this is the second part of my video lecture because in the first part we had covered a few lines, about six lines of the poem, and also we had discussed the structure of the poem. I had also given you an introduction to the title of the poem as it is important, and also why this poem was written by John Dryden. It is a kind of satire, and I had also explained to you why this satire was written as a retaliation to Thomas Shadwell's poem. And moving on with the text of the poem, and this is in continuation, as I said, of with the previous video. So this is basically line number 7 with which we are dealing. So the poet says, this aged prince now flourishing in peace. And when the poet calls an aged prince, we must be very clear that he is talking of Flecno here. He is talking of Flecno. He is not talking of Shadwell. Right now, he is only talking of Flecno, whom in the previous lines he had described as an old king who ruled for a long time on the kingdom of nonsense. And he had called it a kingdom of nonsense because this is how he was using the mocking or the satirizing part. He was mocking the poet Flecno by calling him the emperor or the king of the kingdom of nonsense. And he says, now flourishing in peace. So now in this old age, he was satisfied, he was living a good life, he was flourishing, means he was prospering. जिसे हिंदी में तरक्की करना कहते हैं, वो बहुत ही खुश था अपनी जिंदगी से और बहुत ही तरक्की कर रहा था. एंड दिस इज द काइंड ऑफ थिंकिंग दैट ड्राइडन हैज फॉर पोएट्री, कि उस जमाने में पोएट्री जो थी, और इवन अपने जमाने में भी वो ऐसा सोचता है कि बेवकूफ लोग ज्यादा तरक्की करते हैं, बिकॉज देर आर ओनली अ फ्यू पोएट्स और फ्यू राइटर्स हु आर एबल टू रियली डिलीवर क्वालिटी प्रोडक्ट्स, बिकॉज एवरीबडी एल्स हु कॉल्स हिमसेल्फ और हरसेल्फ अ पोएट रियली डज नॉट राइट something that makes any sense. It is all nonsense to him. So he says he was flourishing in peace and blessed with issue of large increase. Here the meaning of the word issue is children. So he says he had a number of children. And now my question to you is the poet really talking of Flecno's real children? It is no. He is just referring to other poets who were notorious for their inferior poetry. So there were so many poets who were writing inferior or low quality poetry that all of such poets are called the children of Flecno. And he says he had a number of children and worn out with business. Worn out means tired of ruling, tired of becoming a king. Ab bahut saal raja banke reh liye, ab wo thak chuka tha. Did at length debate. Did debate means he thought for a long time. At length debate means उसने बहुत देर इस बारे में विचार किया. Debate का मतलब यहाँ पर हिंदी में विचार हो सकता है, thinking हो सकता है. And he debated with himself for a long time to settle the succession of the state. Who would be my next heir? This is the question.
would be his heir? And what is the meaning of heir? Heir means successor. Agla raja kaun banega? Is bare mein. State means kingdom. So now he is thinking for a long time ki bahut der raj kar li, ab main thak gaya hu, ab mujhe apna agla next jo hai successor decide kar lena chahiye, who would be the next ruler of the state. And pondering, pondering means thinking. He thought for a long time, thinking which of all his sons was fit. अब राजा के लिए काम आसान तब हो अगर उसका एक ही बेटा हो और वो अच्छा हो, लेकिन यहाँ तो प्रॉब्लम ये थी कि वो नॉनसेंस शहर का राजा, उसके एक तो बेटे बहुत सारे थे और सारे के ही सारे दे वर ऑल केपेबल ऑफ बिकमिंग द किंग्स ऑफ नॉनसेंस, एंड सो इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू डिसाइड विच ऑफ हिज सन्स वॉज फिट, विच ऑफ हिज सन्स वॉज बेस्ट टू रेन. रेन मीन्स टू रूल. Who was the best ruler? That is what he had to decide and wage immortal war with wit. And this is such a tricky, sharp-witted line that that Dryden has written. Dryden ke sharpness ki to koi aapko kami nahi milegi in this poem. He has used such brilliant lines of satire where he is really mocking and insulting. And he says, वो एक ऐसा राजा ढूंढ रहा था who would wage immortal war, a king who would be at war, and immortal means it was a continuous war, never ending, continuous, never ending war. विद किसके साथ ये जंग लड़ी जा रही थी? अगर एक नॉनसेंस शहर है तो इसका मतलब है वो इंटेलिजेंस के साथ ही उसकी लड़ाई होगी. एक बेवकूफी की दुश्मनी समझदारी से ही हो सकती है. तो हियर ही सेज मुझे ऐसा राजा चाहिए अपने बेटों में से, वो जो हमेशा जैसा कि मैं हमेशा लड़ता रहा वैसे ही वो भी समझदारी के साथ या फिर इंटेलिजेंस के विपरीत अपना युद्ध लड़ता रहे. With intelligence. So this is again a way in which he has used his tricky words in order to satirize or insult Flecknoe and later on also insult Shadwell. Wit जो है इसको आप wisdom भी कह सकते हैं, intelligence भी कह सकते हैं. तो एक ऐसा राजा जो अपनी जंग जो है बरकरार रखे, लड़ाई जो है वो लड़ता रहे. एंड इन द फर्दर लाइंस ही सेज क्राइड इट इज रिजॉल्व्ड, और बहुत देर विचार करने के बाद नाउ ही सडनली शाउट्स, द आइडिया हैज कम टू हिज माइंड एंड ही शाउट्स विद जॉय दैट ही हैज come to a conclusion who would become the next king. तो अचानक ही बहुत सोचने के बाद अचानक ही उसके मुंह से एक आवाज निकलती है एंड ही शाउट्स विद जॉय, एकदम खुशी से चिल्लाता है दैट इट इज रिजॉल्व्ड. रिजॉल्व्ड मींस ही हैज फाउंड अ सॉल्यूशन, ही हैज फाउंड द आंसर. Here the meaning of the word for is because nature pleads that he should only rule who most resembles me. और वो कहता है मैंने इस क्राइटेरिया पे अपना सोल्यूशन निकाला है बिकॉज इट इज द लॉ ऑफ नेचर दैट the son who is fit to become the next ruler must be same as his father.
तो ये क्राइटेरिया हम मैंने डिसाइड किया कि जो बिल्कुल मेरे जैसा है, ठीक है, हु इज सेम और रिजेम्बल्स मी, मैं उसी को अपना राजा बनाऊंगा। और यही नेचर का नियम है, यही नेचर का लॉ है कि वही बेटा राजा बने जो बिल्कुल अपने फादर जैसा है। सो देन द आंसर टू हिज क्वेश्चन इज शैडवेल। अब पहली बार शैडवेल का नाम पोएम में आया है क्योंकि बिफोर दिस ऑल द लाइंस विच यू हैव डन टिल नाउ, अबाउट 14 लाइंस, सो हियर द पोएट हैज स्पेंट 14 लाइंस जस्ट टॉकिंग अबाउट फ्लेक्नो एंड देन ही कम्स टू शैडवेल। क्योंकि जितनी बेइज्जती वो फ्लेक्नो की करेगा तो शैडवेल की ऑटोमेटिकली हो जाएगी, बिकॉज ही गोज ऑन टू कॉल शैडवेल द सन ऑफ फ्लेक्नो। सो ही सेज शैडवेल अलोन माई परफेक्ट इमेज बियर्स, अलोन हियर मीन्स ओनली, परफेक्ट इमेज बियर्स ही मीन्स टू से ही इज जस्ट लाइक मी, ही इज परफेक्टली रिजेंबल्स फ्लेक्नो। सो फ्लेक्नो सेज दैट ही परफेक्टली रिजेंबल्स मी, सो आई थिंक शैडवेल इज द राइट चॉइस, ही शुड बी द नेक्स्ट किंग, मैच्योर इन डलनेस फ्रॉम हिज टेंडर ईयर्स। एंड सी इट इज एज इफ ही इज प्रेजिंग, ऐसा लग रहा है कि जैसे वो तारीफ कर रहा है। हम किसी छोटे बच्चे को कहते हैं कि कितना समझदार है, बचपन से ही मैच्योर है, तो वो उसकी तारीफ है। लेकिन अगर हम किसी को कहें कि ये कितना बेवकूफ है, बचपन से ही बेवकूफ है, तो नेचुरली वो उसकी तारीफ नहीं है। इट इज द सेम थिंग दैट ही इज डूइंग हियर, ही इज सेइंग दैट शैडवेल हैज डिस्प्लेड द क्वालिटी ऑफ फूलिशनेस फ्रॉम हिज चाइल्डहुड। हेयर द मीनिंग ऑफ टेंडर ईयर्स मीन्स चाइल्डहुड एंड डलनेस मीन्स फूलिशनेस और यू कैन से स्टूपिडिटी। सो शैडवेल इज मेच्योर इन स्टूपिडिटी इवन फ्रॉम हिज चाइल्डहुड एंड ही सेज शैडवेल अलोन ऑफ ऑल माई सन्स इज ही, एंड अलोन अगेन इट मीन्स ओनली, शैडवेल इज द ओनली वन ऑफ ऑल माई सन्स ही सेज हु स्टैंड कन्फर्म्ड इन फुल स्टूपिडिटी। स्टैंड कन्फर्म्स मीन्स देर इज नो डाउट अबाउट हिज स्टूपिडिटी। तो बाकी जो बेटे हैं वो तो शायद कभी कभी फिर भी समझदारी की बात कर लेते हैं, लेकिन शैडवेल के बारे में ये पक्का है, इट इज कंफर्म्ड, इट इज वेरी श्योर दैट दिस बॉय इज कंप्लीटली स्टूपिड। फुल स्टूपिडिटी मीन्स देर इज नो डाउट अबाउट द कंप्लीटनेस ऑफ हिज स्टूपिडिटी। एंड दिस इज येट नॉट ओवर, द इंसल्ट इज नॉट येट ओवर, अभी तो इंसल्ट शुरू हुई है, बिकॉज ड्राइडन गोज ऑन टू अटैक शैडवेल मोर एंड मोर एंड देन ही सेज द रेस्ट टू सम फेक मीनिंग मेक प्रिटेंस। सो ही सेज द रेस्ट टू सम फेक, यहाँ पर रेस्ट का मीनिंग है द रेस्ट ऑफ द चिल्ड्रेन, बिकॉज शैडवेल इज बींग कंपेयर टू अदर पोएट्स। सो रेस्ट हियर यू कैन से द अदर चिल्ड्रेन ऑफ फ्लेक्नो, और हेयर ही मीन्स टू से द अदर पोएट्स हु आर एज डल और फुलिश एज शैडवेल, और उन सबको वो फ्लेक्नो के बच्चे बता रहा है। दे आर ऑल बींग कॉल्ड द चिल्ड्रन ऑफ फ्लेक्नो। सो ही सेज द रेस्ट टू सम फेंट मीनिंग मेक प्रिटेंस। फेंट मीन्स सम लिटिल मीनिंग, एटलीस्ट द रेस्ट ऑफ देम मेक प्रिटेंस मीन्स दे एक्ट, एक्टिंग करना, एक्ट एज इफ दे आर इंटेलिजेंट
और उनकी बातों में कभी कभी थोड़ा बहुत मीनिंग, फेंट मीनिंग दिख जाता है, बट लेकिन शैडवेल, ही डज नॉट इवन एक्ट एज इफ ही इज इंटेलिजेंट, बट शैडवेल नेवर डेविएट्स इन टू सेंस. डेविएट्स मीन्स ही नेवर वॉक्स ऑन द पाथ ऑफ सेंस. सेंस का मतलब क्या है? इंटेलिजेंस. शैडवेल ने तो उस जमीन पे पैर ही नहीं रखना जिसका नाम इंटेलिजेंस है. वो कभी भी अपनी स्टुपिडिटी का रास्ता नहीं छोड़ता. ही वुड नेवर टेक अप द पाथ ऑफ इंटेलिजेंस. एंड देन ही सेज, सम बीम्स ऑफ विट ऑन अदर सोल्स में फॉल, स्ट्राइक थ्रू एंड मेक अ लूसिड इंटरवल. ही सेज बीम्स ऑफ विट. एंड वी हैव सो मेनी टाइम्स वी हैव सेड दिस इज अ मेटाफर. लाइट बीम्स होते हैं, रेज ऑफ लाइट. सो हेयर कंपैरिजन इज बिटवीन लाइट एंड विट. और ऐसा बहुत बार होता है कि कंपैरिजन किया जाता है. देर इज सो मेनी टाइम्स अ कंपैरिजन इज मेड बिटवीन लाइट एंड इंटेलिजेंस, नॉलेज. सो लाइट एंड नॉलेज आर कंपेयर्ड मेनी टाइम्स. एंड इन द सेम वे द पोएट इज यूजिंग द सेम मेटाफर हेयर. ही सेज इन द अदर सोल्स और इन द अदर माइंड्स, समटाइम्स सम रे ऑफ लाइट मे पेनिट्रेट. किसी के दिमाग में कभी तो रोशनी की एक किरण चली ही जाती है. वो कितना ही बेवकूफ क्यों ना हो, कभी तो कोई सेंस की बात करता ही है. स्ट्राइक थ्रू, स्ट्राइक थ्रू मीन्स पेनिट्रेट. एंड मेक अ लूसिड इंटरवल. लूसिड हेयर मीन्स अ शॉर्ट इंटरवल. तो अंधेरा जो है एक छोटे से इंटरवल के लिए हट जाता है. एटलीस्ट द डार्कनेस गोज अवे फॉर अ शॉर्ट इंटरवल इफ सम रे ऑफ विट, सम रे ऑफ इंटेलिजेंस फॉल्स. बट इन शैडवेल्स केस, नॉट इवन अ सिंगल रे ऑफ इंटेलिजेंस और विट और नॉलेज फॉल्स इन हिज डार्क ब्रेन. दिस इज वॉट Dryden says, but Shadwell's genuine night here, again it is a metaphor because with night he means to say his foolishness or his lack of wit. So he says his genuine night, his dark night admits no ray. No wit, no ray of wit is allowed in his dark brain. His rising fogs prevail upon the day. So now here again, the poet is using a metaphor of fog. The way he has used the metaphor of darkness, similarly he is using the metaphor of fog, and he says, this is again a metaphor. फॉग जैसे धुंधला कर देती है, उसी तरह से फूलिशनेस की फॉग उसके दिमाग में छाई हुई है. फॉग इज अगेन कंपेयर्ड टू फूलिशनेस और स्टुपिडिटी यू कैन से. एंड ही इज सो स्टुपिड दैट द फॉग्स इन हिज ब्रेन दे प्रिवेल अपॉन द डे. एंड डे इज विट और इंटेलिजेंस. तो जैसे कि दिन का उजाला फॉग से खत्म हो जाता है, उसी तरह से उसके दिमाग में इतनी फॉग है स्टुपिडिटी की कि कोई इंटेलिजेंस या विट उसके दिमाग में नहीं रहती है. सो इन ऑल द पोएट हैज बेसिकली यूज्ड एवरी टैक्टिक टू इंसल्ट द अदर पोएट हुज नेम इज शैडवेल. एंड ही गोज ऑन टू से that besides his goodly fabric fills the eye. And these are the last lines, last few lines of the poem. और आपने देखा ही होगा कि हम ऐसे ऐसे couplets की तरह इसे कर रहे हैं, यानी pair of two lines. तो फिर ये three couplets हमारे बचते हैं, in which he says besides. Besides means also, इसके अलावा. Also his goodly fabric, also his fat body. Now after talking about the poet's brain, he is also mocking him in the physical way. And some critics have also criticized
ड्राइडन फॉर यूजिंग दीज लाइन्स कि आप किसी के इंटेलिजेंस पे मजाक कर सकते हो, आप किसी के गुड और बैड क्वालिटीज का मजाक उड़ा सकते हो. यू कैन सैटराइज समबडीज राइटिंग, बट इफ यू सैटराइज और मॉक समबडी ऑन समबडीज फिजिकल हेल्थ और मे बी समबडीज फिजिकल फॉर्म विच इज ऑल्सो कॉल्ड बॉडी शेमिंग, देन दिस इज रियली नॉट अ गुड थिंग टू डू. क्योंकि दिमाग या राइटिंग तो किसी के हाथ में हो सकती है कि वो अच्छा लिखता है बुरा लिखता है, बिहेवियर भी उसके हाथ में हो सकता है, लेकिन एटलीस्ट फिजिकल फॉर्म इज समथिंग यू, इट इज नॉट हिज फॉल्ट इफ ही इज फैट. सो दिस दीज लाइन्स आर नॉट कंसिडर्ड टू बी पोइटिकली करेक्ट, बट देन ही हैज रिटन दिस एंड ही सेज हिज गुडली फैब्रिक फिल्स द आई, हिज फैट बॉडी ऑल्सो इज टू मच ही सेज एंड सीम्स डिजाइंड फॉर थॉटलेस मैजेस्टी, ही सेज हिज कंप्लीट फिजिकल लुक इज मेड टू लुक लाइक अ लेथार्जिक लेजी एंड इनकेपेबल रूलर. यानी कि वो देखने में ही ऐसा लगता है कि कोई बड़ा ही ढीला लेजी सा और इनकेपेबल यानी कि जो अपनी जॉब के काबिल ना हो ऐसा राजा वो देखने में ही लगता है. थॉटलेस एज मोनार्क ओक्स एंड नाउ ही इज मेकिंग अ ही इज यूजिंग अ सिमिली हेयर बिकॉज ही हैज यूज द वर्ड एज, तो है ये भी कंपेरिजन बट बिकॉज ही हैज यूज द वर्ड एज इट बिकम्स अ सिमिली एंड ही यूजेज द कंपेरिजन ऑफ शैडवेल एंड कॉल्स हिम अ मोनार्क ओक ट्री. दीज आर ह्यूज ट्रीज, बहुत ही बड़े ओक ट्रीज होते हैं, उनके साथ वो कंपैरिजन कर रहा है. थॉटलेस एज मोनार्क ओक्स दैट शेड द प्लेन एंड स्प्रेड इन सॉलम स्टेट सुपाइनली रेन. सुपाइन मीन्स लेजिली, और लेजिली वो रूल करता है. लेकिन एक ओक ट्री ना तो किसी को कोई फ्रूट देता है ना किसी को कोई छाया देता है, क्योंकि बहुत ही ऊंचा ऊंचा वो उगता रहता है बस, ठीक है. और वो लेजी सा रूलर की तरह पूरे फॉरेस्ट पे नजर आता है विदाउट एनी बेनिफिट टू एनीबडी. ओके, सो दैट इज हाउ ही कंपेयर्स शैडवेल टू ए मोनार्क, टू द मोनार्क ओक ट्री. एंड दीज आर द लास्ट लाइंस नाउ, एंड बिफोर आई राइट द मीनिंग ऑफ द लास्ट लाइंस आई एम जस्ट गोइंग टू राइट डाउन द नेम्स ऑफ टू मोर पोएट्स दैट द पोएट हैज यूज्ड हियर, ड्राइडन हैज यूज्ड हियर, एंड ही नेम्स टू पोएट्स These are two poets of the Elizabethan age in England. They were also contemporaries of Dryden, which means they used to write in the same age as Dryden. And all you need to know is Dryden considered them inferior poets, just like शैडवेल. तो जैसे वो शैडवेल को इंफीरियर मानता है, इन द सेम वे ही कंसिडर्स हेवुड एंड शर्ली ऑल्सो वेरी इंफीरियर पोएट्स. एंड इन हिज लास्ट एंडिंग ऑफ द पोएम ही इज एक्चुअली नेमिंग देम. हेवुड एंड शर्ली वर बट टाइप्स ऑफ दी, वो भी तुम्हारे जैसे ही है. सो ही इज कॉलिंग हेवुड एंड शर्ली सिमिलर टू शैडवेल. अब ये बात कितनी सही है या गलत है, क्रिटिक्स की अलग अलग राय है. कुछ क्रिटिक्स कहते हैं कि नहीं वो इतने भी बुरे नहीं थे, हेवुड एंड शर्ली वर
एक्चुअली गुड पोएट्स, पर कुछ क्रिटिक्स ड्राइडन को ठीक मानते हैं, लेकिन ड्राइडन की अपनी राय है, दिस इज हिज ओन पोयम एंड ही इज एक्चुअली टेकिंग हिज आयर आउट, वो अपना गुस्सा निकाल रहा है, और वो बीच में हेवुड एंड शर्ली को भी जैसे घसीट लेता है। इन इंसल्टिंग शैडवेल ही ऑल्सो नेम्स हेवुड एंड शर्ली एंड ही सेज ही दे वर बट टाइप्स ऑफ दी Thou last great prophet of tautology, and I must explain this also because he is talking of tautology. You must first know what is the meaning of tautology. इसका मतलब क्या होता है? तभी आप समझ पाएंगे कि वो शैडवेल को टोटोलॉजी का मास्टर क्यों कह रहा है. So he is using this term tautology, which means the art of repetition. In literature, especially in poetry, this is considered to be a drawback. ये कोई स्किल नहीं है, रादर ये कमजोरी या वीकनेस मानी जाती है ऑफ अ पोएट. तो अगर कोई पोएट अपने किसी थीम्स को बार बार रिपीट करता है, वर्ड्स को बार बार रिपीट करता है, यू नो कि ही कीप्स सेइंग द सेम थिंग अगेन एंड अगेन, देन इट इज रियली नॉट कंसिडर्ड टू बी अ गुड थिंग. क्योंकि पोएट या राइटर तो नई बात कहने के लिए ही, उसके पास नई नई बात, नए नए शब्द होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है. तो टोटोलॉजी, ग्रेट प्रॉफिट मीन्स मास्टर ऑफ टोटोलॉजी, वो शैडवेल को कहता है. ऑब्वियसली ही दिस इज अनदर वे इन विच ही इज इंसल्टिंग शैडवेल. सो विद दीज लाइन्स आई विल एंड माई वीडियो लेक्चर एंड आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस पोएम. थैंक यू वेरी मच.